ओह नीचे लगाया झटका। लूज करें और लूज करें और इसको यहाँ रखें, एल्बो को पकड़ लीजिए अपने इस तरीके से, बस छोड़ दें ढीला। सांस लें, छोड़ें, बस एक सेकंड बस, ढीला छोड़ दो, लूज करेंगी। यस, बैठ जाइए ज़रा सीधा, हाथ को रखिए, सांस छोड़ते पीछे आ जाइए, पीछे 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 पीछे,